मज़ा आ रहा सेफ शॉप का कफ सिरप, बहुत ही शानदार, जानदार, ज़बरदस्त। ऐसा स्वाद है इसका जैसे मिंट लग रहा है, ऐसा कि पूरे गले का खराश ही ख़त्म हो गया। बहुत ही शानदार है, जानदार है, ज़बरदस्त है। और इसका मार्केट प्राइस है 185 रुपये, बट हमें सिर्फ कितने मिल रहा है 102 रुपये में। और साथ में कितना पॉइंट मिला है, 1 पॉइंट में 2.5 रुपये मिल रहा है। कैसा लगा लेने में, मज़ा है कि नहीं। मार्केट में 100 ग्राम में मिलता है हमें 100 रुपये में, ये 200 ग्राम में कितने में मिल रहा है, ओनली 102 रुपये में। तो फायदा है कि नहीं। जी सर। यस सर। थैंक यू वेरी मच। आप सभी यूज़ करें क्या, कफ सिरप शॉप का कफ सिरप। थैंक यू वेरी मच। गो डायमंड।